हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ फ्यूल गेज जो बाइक में रहता है वो कैसे चेक करते हैं, इसी के बारे में। जो फ्यूल सेंसर होता है टैंक के अंदर, वो पेट्रोल का जो लेवल दिखाता है उसी को हम चेक करेंगे। कैसे चेक करेंगे, चलिए फिर देखते हैं। तो आज आपको दिखाऊंगा, ये फ्लोट है इसका, ये फ्लोट रहता है। इसको आपका फ्यूल का जो लेवल है उसको मेज़र करते हैं। उसके अंदर रहता है, इसके अंदर रहता है आपका सेंसर है, मतलब आपका जो रेजिस्टेंस रहता है वो क्या करता है, आपका फ्लोट की जो लेवल के हिसाब से इसका रेजिस्टेंस कुछ ज़्यादा कम होता है। मैं उसको खोल के दिखाऊंगा आपको, ठीक है दोस्तों। तो मैं इसका पिन जो है, मैं इसका पिन खोल के दिखाता हूँ। इसको पिन ऐसे, ये दो है, दो वाशर लगा हुआ है, एक तो वन वे वाशर है, इसको लगाना है ये वाला। ये देखिए, ये देखिए, आपको पता चल जाएगा ये क्या है। ये देखिए, ठीक है दोस्तों, ये देखिए, ये वाला रहता है यहाँ पे, ये देखिए, ठीक है, ये वाला है। इसके ऊपर, इसके अंदर रहता है, ये देखिए, ये है, जल के देखिए थोड़ा सा, ये वाला है इसका जो रेजिस्टेंस, ये वाला रेजिस्टेंस के ऊपर एक पत्ती रहता है, ये देखिए, ये वाला पत्ती, ये है, ये काम करता है। ये काम क्या करता है, इसको जब आपका जो लेवल होता है फ्यूल का, वो लेवल के हिसाब से इसके ऊपर रेजिस्टेंस फिक्स रहता है। तो ये क्या करता है, इसके रेजिस्टेंस के हिसाब से वो आपका जो मीटर है, मीटर में शो करता है जी कितना फ्यूल है और कितना नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो ये है इसका फ्यूल सेंसर, तो इसको सेंस करता है। तो हम इसको कैसे चेक करेंगे, सिंपल से आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाता हूँ। इसका इसका मल्टीमीटर से मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। मैं इसको कंटिन्यू में सेट करूँगा, कंटिन्यूटी में, ठीक है दोस्तों। तो इसका शो कंटिन्यू आ रहा है, ठीक है, इसका कंटिन्यू आ रहा है, ठीक है। तो मैं इसको चेक करूँगा। ये दो प्लग है, इसमें लगाएंगे, इसके अंदर एक लगाएंगे और इसके बाद यह इसको मैं यहाँ पे लगाएंगे, टच करेंगे, ठीक है। इसमें देखिए ये वायर सही है, इसको वायर चेक करना पड़ता है, क्योंकि कभी कभी वायर में भी सल्फर डिपोजिशन की वजह से ड्राई शोल्डर हो जाता है, ठीक है। तो ये दोनों वायर ठीक है। उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये वाला अभी तो रेस कुछ कंटिन्यू नहीं दिखाएगा, क्योंकि ये अलग है पूरा, ठीक है। मैं इसका रेजिस्टेंस वैल्यू दिखाता हूँ। रेजिस्टेंस इसका देखिए, रेजिस्टेंस, टोटल रेजिस्टेंस है इसका, मैं दिखाता हूँ। टोटल रेजिस्टेंस है इसका 86। अब जब कम हो जाएगा तो इसका रेजिस्टेंस भी कम होते जाएगा। ये देखिए 66, ठीक है। जितना रेजिस्टेंस कम होगा उतना आपका फ्यूल लेवल जो है ज़्यादा दिखाएगा, ठीक है। देखिए इसका 20 है, इसका फिर 13 है, उसके बाद इसका पूरा जीरो आ जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, अब जीरो आ जाएगा, जीरो, ठीक है। तो ये है आपका फ्यूल सेंसर, जो आपको बेसिकली इसको आप क्या करते हैं, रिप्लेस करते हैं। कभी कभी इसको रिपेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको देखना है, ये जो आपका जो पत्ती है, ये जो पत्ती है आपका, ये पत्ती ख़राब होने से आपका फ्यूल सेंसर काम नहीं करता है। उसके बाद आपका जो ये वाला अंदर का रेजिस्टेंस है, ये कभी कभी जल जाता है या फिर ये आपका ख़राब हो जाता है, ठीक है। इसकी वजह से ये काम नहीं करता है, ठीक है।
ये देखिए, इसकी वजह से ये काम नहीं करता है। ठीक है, तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और जो नया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है।